हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक और नए अनबॉक्सिंग के वीडियो में। तो आप देख रहे हैं पीयूष गेमिंग 300। मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं आज एक और फ्लिपकार्ट के न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ आया। तो ये वीडियो काफ़ी लेट से आ रहा क्योंकि मुझे थोड़ा काम था और आप लोग का सपोर्ट भी नहीं मिल रहा था। इसलिए अगर आप सपोर्ट हमको करना चाहते हैं तो हमें इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करिए। तो चलिए अभी इसको बॉक्स को खोल लेते हैं। तो बॉक्स यहाँ पे खुला हुआ पहले से मैं देख सकता हूँ, आप भी देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले बिल यहाँ निकालते हैं। तो बिल हम सबको देखने का जरूरत नहीं, इसका प्राइस मैं लास्ट तक बता ही देता हूँ। तो ये जो ईयरफोन ये काफ़ी अच्छा 300 के प्राइस में मिल जाएगा आपको आसानी से 299 का, जो कि ये है। तो ये इसको मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे पैकेट में फ्लिपकार्ट का है। तो इसको अगर आपको ऑर्डर करना है तो आप ऑनलाइन जाके ले सकते हैं। यहाँ पे फ्लिपकार्ट का जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया वहाँ से। तो इससे प्रोटॉनिक का है। यहाँ पे आप डायरेक्ट भी सर्च करिएगा पोर्ट्रॉनिक्स तो आ जाएगा। यहाँ पे कॉन्च बेटा इन ईयरफोन यहाँ पे कुछ लिखा है। यहाँ पे बैक साइड में कुछ दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे रुकिए मैं जूम करके दिखाता हूँ। जैसे कि ड्राइवर यूनिट, कुछ फ्रीक्वेंसी, ये सब कुछ चीज़ें। यहाँ नीचे भी इसका प्राइस इससे यहाँ पे क्या लिखा है 599, लेकिन ये 299 का मिलता है। और यहाँ देख सकते हैं और भी कुछ चीज़ दिया हुआ। तो चलिए इसके लेफ्ट राइट साइड में हर जगह देखते हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं 6 मंथ का वारंटी भी दिया हुआ है। यहाँ पे कुछ लिखा भी हुआ है, देख सकते हैं। पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब इसके देखा जाए लेफ्ट साइड में। तो देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट साइड में क्या लिखा है, क्लियर एंड क्रिस्प एंड क्लियर साउंड। तो यहाँ देख सकते हैं और नीचे भी यहाँ कुछ दिया हुआ है, जैसे स्टीरियो साउंड, कुछ नॉइज रिडक्शन, कुछ चीज़ है। यह स्पीकर का वॉल्यूम काफ़ी तेज़ है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आपको लेना का तो आप ले सकते हैं। चलिए अब और भी इसका चीज़ देखेंगे यहाँ पे हम सब। तो इसमें यहाँ पे देखा जाएगा यहाँ पे राइट साइड। तो राइट साइड में यहाँ पे वही चीज़ है, कुछ दिया हुआ है, ऐसे ही जंपिंग, ये वो कैची तो जो भी है। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे एक हैंगर टाइप का भी दिया है। बैक साइड में से कुछ है। बैक साइड से हम यहाँ खोल लेते हैं नीचे साइड से। तो चलिए अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक ऐसा टाइप का चीज़ दे रहा है। इसके अंदर यहाँ पे ईयरफोन है अपना, काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है। ये मॉडल जो है ये काफ़ी नया आजकल में आया है। ऐसा टाइप का जो डिज़ाइन है इसका काफ़ी अच्छा है। तो चलिए अब इसको देखा जाए यहाँ पे क्या लिखा होता है। यहाँ पे सबसे पहले तो आप देख सकते हैं ये एक छोटा सा स्मॉल बॉक्स में। तो ये ईयरफोन उतना भी अच्छा नहीं है, लेकिन लो प्राइस में ये काफ़ी अच्छा साउंड देता है। ऐसी कंपनी भी उतनी खास तो नहीं है, लेकिन कंपनी का क्या है, कोई भी कंपनी अच्छा नहीं या घटता नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे क्या है इसके अंदर और कुछ जैसे कि वारंटी, ऐसा कार्ड वार्ड ये सब कुछ भी नहीं मिला। यहाँ पे ईयरबड्स तक नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला यहाँ पे। बस यहाँ पे ऐसे छोटा सा बस ईयरफोन का ये है, लेकिन इसका वायर काफ़ी अच्छा है। और यहाँ देख सकते हैं, अब इसको मैं निकालता हूँ। इसका लेंथ भी अच्छा खासा दिया हुआ जिसका आप यूज़ करते थे। इसके आगे यहाँ देख सकते हैं ऑक्स केबल, ये काफ़ी अच्छा देखने में। यहाँ स्टील का बॉडी है, ये देख सकते हैं। जूम करके मैं दिखाता हूँ तो। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको भी मैं दिखा देता हूँ। ये दोनों जो ईयर है अपना ईयरफोन का जो ईयर है बट, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे नेट टाइप का कुछ लगा हुआ है। तो ये नेट मतलब कुछ काम का है नहीं ऐसे, लेकिन तभी ये काफ़ी अच्छा साउंड भी देता है। और यहाँ देख सकते हैं, मैं एक को दिखाता हूँ, साइज़ इसका काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे देख सकते हैं, यही मैं नेट के बारे में करता है, अच्छा से ऑडियो आता है जैसे आप कान में लगाएगा। बस ये आप अपोजिट कान में नहीं लगा सकते, जैसे लेफ़्ट वाले को राइट में, राइट वाले को लेफ़्ट में, आपका नहीं लगेगा और साउंड भी नहीं आएगा। चलिए अब इसको अगर आप लेना चाहते तो आप ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो अब इस वीडियो में कुछ रहा नहीं। तो अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं न्यू वीडियोस के लिए। तो देखिए यही सब ईयरफोन है, अगर आपको लेने का मन है तो ले सकते हैं 299 के बेस्ट बजट में। इसका साइज़ तो देख सकते हैं कैसा है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।